मैं आपको लिस्ट ऑफ बॉन्ड एक्टर के नाम बताता हूँ, आपको बताना है इसमें से आपका फेवरेट एक्टर कौन है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पे है सीन कॉनरी, डैनियल क्रैग, पियर्स ब्रॉन्सन, रॉजर मूर, जॉर्ज लेंसबे, टिमोटी डाल्टन, डेविड नेविन एंड बैरी नेल्सन। तो आप जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में लिख लेना आपका फेवरेट बॉन्ड एक्टर को। गुड मॉर्निंग फ्रॉम फुकेट। आज हम लोग जेम्स बॉन्ड आइलैंड देखने जा रहे हैं। ये टूरिस्ट ऑपरेटर ने हमें होटल से फ्री पिकअप कर दिया और ये उनके ऑफिस में ला के छोड़ दिया है। इनका ऑफिस का कुछ माहौल ऐसा ही है, देखो। कुछ होटल से जल्दी पिकअप करने के कारण हमें ब्रेकफास्ट करने नहीं मिला था, और देखा तो यहाँ उन्होंने वो भी सुविधा कर दिया। आप देख लो कैसे ब्रेकफास्ट दे रहे हैं, वो भी कॉस्ट ऑफ द टूर में। If you've been to Krabi, Phi Island, Coral Island, similar island over there, then bring out a canoe. Hot water, how do you use it? Press and the water is running out, yeah? Kent, we have four islands today, four stations. The first island, number one, do canoe. Hanas Island at the back end, or the back end. Number two, canoe at Hong Island or Room Island. This is, we can say, the best canoe in South Thailand. Very nice day for everybody. Look like the room, big room, small room. We can call romantics called Marina Pier. Behind that, big island is, yeah, is called Panang Island. The sea is this Andaman Sea, that's with Indian Ocean. And here, everybody safety, yeah? No shark, no crocodile, no anaconda, no piranha. Safety 100%, yeah. If have crocodile, I say goodbye. Yes, I work here many islands in PP, Krabi, but here I like work because of not dangerous. How many islands in National Park? Is about 42 islands, the big and the small island. 80% limestone island or limestone mountain. Yeah. Everybody, now we have someone say, can I take off life again? You can take off, but lock it like this. And now, canoe, yes. If you come honeymoon, lady sit front, the man sit behind, the man take care lady, yes. If you not honeymoon, lady behind, up to you. If you have baby or the kid, baby the kid, sit the middle, not kid backside, yeah. यहाँ बैठकर ये समुंदर की लहरों की आवाज और ये नमकीन हवा शरीर में नशा भर रही है। Fishing sometimes. You can see something in the water. Yeah, it's a fishing net. Yeah, because most people fishermen. Pay, yeah, in Vietnam country, in Hanoi. Yeah, if you watch the movie, there is Kit Kong movie, Kong Skull Island. That's very similar here, right? And the seahawk, the bird, the butterfly, the monkey. Yeah, the aquamarine, some small animal. But no tiger, no lion on the island, yeah? Everybody, about this island, you can see many color of stone, yeah? It's granite stone, marble stone, the limestone, yeah? And many orchid, many flower, but nobody can take it because controlled by the snow park. The people cannot hunt anymore on the island and cannot climb in the mountain because on the Panang Island, the back cave, everybody inside the cave is in the dark cave. The dark cave. So, when you sit down the canoe, yeah, one canoe man to take care for you. They have the torchlight, yeah, they have electric light. So inside the cave, you can take photo. Yeah, you will see in Thailand now. This is hot season, very hot in Thailand this month, in April every year, Thailand New Year. Yeah, this is Thailand New Year for this month. Yeah, we can say this month in Turkey, Thailand big festival or big holiday. That is Songkran festival or water festival. It's a big holiday in Thailand. It's new day in Thailand. Yeah, in 13
Yeah, you can see big holiday, right? It's hot in Thailand. Yeah, but not very rainy because not very nice take photo. It is sunny for beautiful take photo. A lot of people come here like to take photo because here very nice viewpoint. Yeah, it's different. Another island. Okay, we are in front of the Thong Island. अभी तो देख लो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है और इन दोनों के बीच में से बोटिंग हो रही है और ये बोटिंग की वजह से ये सब इधर ये छोटे छोटे कैनॉन्स निकलते हैं हम लोग और कैनॉन में बैठ के बोटिंग का आनंद उठाते थे। बड़े बड़े फिश, ये देखो कौन सा फिश है मुझे पता नहीं चलेगी। बोट के किचन में ही हमने देखा कुछ लेडीज लोग फ्रेश खाना बना रहे थे। का YouTube चैनल है 4 लाख सब्सक्राइबर है। 4 लाख सब्सक्राइबर है। कंटेंट वैसा लाइक रील्स एडिटिंग ये देखते हैं लोग। चिराग गुजराल। ओके मैं सर्च कर लेता हूँ। कोई नहीं सब्सक्राइब कर देता हूँ यार। थैंक यू। एक बड़ा यूट्यूबर मिला है मुझे और जिसका 4 लाख अब सब्सक्राइबर है। थैंक यू। या गुड। आप कहाँ से हो? मुंबई। ये आप भी? नहीं मैं अमृतसर से हूँ। ।1974 के पहले बहुत ही कम टूरिस्ट बहुत ही ट्रैवलर इस प्लेस के बारे में कम जानते थे। इतना फेमस भी नहीं था। लेकिन जब 1974 में जेम्स बॉन्ड की मूवी द मैन विद गोल्डन गन आई विद रॉजर मूर एंड क्रिस्टोफर ली ये जगह एकदम फेमस होने लगी। इसकी पब्लिसिटी इतनी बढ़ गई कि बस ये तो मेन टूरिस्ट स्पॉट हो गया है। अभी मैंने देखा जहाँ भी मूवी की शूटिंग होती है इंडिया में वो जगह एकदम फेमस हो जाती है और टूरिस्ट लोग वहाँ सबको लेके जाते हैं और बताते हैं देखो ये फिल्म अपनी हिंदी फिल्म यहाँ शूटिंग हो गई थी। सेम फॉर्मूला अभी वर्ल्ड भर में भी चालू है। अभी थाईलैंड में फुकेट में ये जो आइलैंड है ये आइलैंड पे ही ये जो बीच में रॉक दिख रहा है ना उधर ही जेम्स बॉन्ड की मूवी द मैन विद गोल्डन गन का एक प्रमुख प्लेस था प्रमुख जगह थी शूट करने के लिए। तब से जग भर के बॉन्ड प्रेमी जैसे कि मैं भी एक बॉन्ड पिक्चर का चाहता हूँ यहाँ आते हैं और बस खुद को
बहुत ही सुकून जैसे पाता है, बहुत ही खुद अच्छा लगता है बॉन्ड मूवी के साथ, जनू अपने को लगता है कि हम भी इन्वॉल्व हो गए। एक साइकोलॉजिकल फैक्ट बता देता हूँ, वर्ल्ड में कौन सी भी जगह उसको फेमस करना है तो बस वो स्पॉट को कोई भी हॉलीवुड की बॉलीवुड की मूवी का अपनी हिंदी मूवी का शूटिंग लोकेशन बना दो, वो जगह तुरंत ही फेमस हो जाती है। और इसमें और चार चांद लगते हैं जब कोई हॉलीवुड की वेस्टर्न की ब्लॉकबस्टर जेम्स बॉन्ड के मूवी का शूटिंग लोकेशन हो, और यही हो गया। ये लोकेशन जेम्स बॉन्ड की मूवी द मैन विद गोल्डन गन का शूटिंग लोकेशन था, यही जगह पे, यही स्पॉट पे मैन विद गोल्डन गन की शूटिंग हुई थी। तब से ये स्पॉट वर्ल्ड फेमस हो गया। इस 1974 में रॉजर मूर और क्रिस्टोफर ली की मूवी द मैन विद गोल्डन गन की लोकेशन स्पॉट यही है लोकेशन स्पॉट, और इस स्पॉट एकदम आइकॉनिक स्पॉट हो गई। वर्ल्ड के लाखों टूरिस्ट केवल ये लोकेशन देखने आते हैं, और ये स्पॉट पे आप कितनी भी बार रहो मन खुशी हो जाता है। ये पत्थर देखेंगे तो प्योर ओरिजिनल रॉक जैसे वो बने थे ना हजारों साल पहले, उसी पोजीशन में उसी स्थिति में अभी उसी जगह पे स्थित है। आप खुद को हजारों साल पहले का अनुभव ले सकते हैं इस जगह पे खड़े रहते आप, क्योंकि या कुछ बदला नहीं है, कुछ चेंज नहीं हुआ है, ये सब रॉक। और आप देख लो आजू बाजू में आपके कोई नहीं है और एक केवल ये पत्थर के बीच में आप खड़े हो, तो आप टाइम पीरियड में बैठ के हजारों साल की सफर यहाँ अनुभव कर सकते हैं। सच्ची ये अनुभव करने के लिए आपको यहाँ आना बहुत जरूरी है। जेम्स बॉन्ड के फैन, जेम्स बॉन्ड के फिल्म के फैन और जेम्स बॉन्ड के चाहने वाले हजारों उत्साही लोग इस स्थान के लिए तीर्थ यात्रा के जैसा समझ लेते हैं। जेम्स बॉन्ड आइलैंड 1974 में दुनिया भर में एक प्रमुख पर्यटन स्थल करके उभर आया जब यहाँ फिल्म द मैन विद गोल्डन गन की शूटिंग हो गई। आज भी हजारों पर्यटक इस द्वीप का दौरा करते हैं। चलो जेम्स बॉन्ड आइलैंड की सैर करते हैं जेम्स बॉन्ड की स्टाइल में। नेम इज बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड।
जस्ट ड्रिंक मार्टिनी शेकन नॉस्ट ईयर दिस इज ओ ओ सेवन जेम्स बॉन्ड वेरी गुड यार दोस्त लोगों ने जो प्लानिंग की थी पुकेट आने के लिए और सबसे हम लोगों का टारगेट ही था जेम्स बॉन्ड आइलैंड और जेम्स बॉन्ड आइलैंड पे अभी हम लोग आए और हम लोग के लिए बहुत ही आइकॉनिक मोमेंट है चलो जो जिसके लिए हम लोग इतनी दिन मेहनत कर दिया वो स्पॉट पे हम लोग आ गए और ये देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है पीछे और ये जो बीच में जो माउंटेन आया ना यहाँ ही शूटिंग हुई थी मैन विद गोल्डन गन बाय रॉजर मूर हम लोगों ने गलत पीरियड पकड़ा अप्रैल महीना अप्रैल महीने में सबसे ज्यादा गर्मी होती है थाईलैंड में फुकेट में और यही महीने में वो लोगों का हीट सेलिब्रेट करने का एक फेस्टिवल रहता है संक्रांति जो कल है और हम उस हाईएस्ट हीट पीरियड में हम लोग आ गए और इसी में ये समुंदर की खारी ठंडा हवा बहुत ही मन को लुभा देती है और माइंड फ्रेश कर देती है मानो यहाँ बैठ के आप सुकून महसूस करते हो इस सुंदर लहरों की आवाज़ सुन के आपको ऐसा लगता है कि आप एक हाई लेवल के मेडिटेशंस में खो गए हो तो चलो थोड़े समय के लिए हम लोग ये भी समुंदर की आवाज़ और ये खारी हवा इंजॉय करते हैं मुझे तो ऐसा एकदम फील गुड की भावना जागी हुई है बॉस मैं आपको लिस्ट ऑफ बॉन्ड एक्टर के नाम बताता हूँ आपको बताना है इसमें से आपका फेवरेट एक्टर कौन है तो चलो स्टार्ट करते हैं नंबर वन पे है सीन कॉनरी डैनियल क्रैग पियर्स ब्रॉन्सन रॉजर मूर जॉर्ज लेंसबे टिमोटी डाल्टन डेविड नेविन एंड बैरी नेल्सन तो आप जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में लिख लेना आपका फेवरेट बॉन्ड एक्टर कौन है जेम्स बॉन्ड आइलैंड की लोकेशन की सफर
खत्म हो गई, अभी हम लोग सब रिटर्न निकल रहे हैं। आप देख रहे हैं आजू बाजू में ये जिसके जो बोट्स है उसके ऊपर लिखा है जेम्स बॉन्ड आइलैंड, ये सब बोट्स वहाँ से रिटर्न आ रही है। अभी वहाँ से हम लोग रिटर्न जाएंगे अपने अपने होटल की तरफ।